2019 मॉडल जी। खुले पेपर है जी कैश दे, बंद बंद ट्रैक्टर जी। फ्रंट दी लुक है, समान टोटल लग गया जी। फ्रंट टायर आवाज़ भी सुन ली चल पैंत टायरा च जी। वेलो माडी गार्डन स्पोर्टा वगैरह, रिम शिम कद्दू शद्दू नहीं चलिया। छतरी निकलन शिकला पूरियां ट्रैक्टर दी। कुछ टूल लगा स्पोर्टा दोवां साइडां ते लगियां जे। राइट साइड दी लुक जी, आउट क्लास कंडीशन का 19 मॉडल जी। डैशबोर्ड की कंडीशन लोकेशन है जड़ा दा जी। राबता नंबर स्क्रीन ते नज़र आ रहा। डिमांड दी 17.5 करते जी, मौके तक कमी पेशी होनी। अच्छा अच्छा, चैनल तो नवे सबसक्राइब कर घंटी वाले निशान दबाना ताकि हर नहीं आने वाली वीडियो तुहाडे तक पहुँच सके। साफ ट्रैक्टर जी, बिल्कुल आउट क्लास कंडीशन।